केरला के जंगलों में। और आज हम लोगों को मिला है ये खूबसूरत सा तालाब। बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है तो हमारी रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि पानी यहाँ तक रहता है, जहाँ तक लाइंस दिख रही हैं। पर गर्मी की वजह से पानी काफ़ी कम हो गया है, तो यहाँ पर आ गया पानी इतना नीचे। बहरहाल ये हमारी रिपोर्ट्स नहीं है, हमारे कॉलेज के पास ही है ये तालाब। तुम्हें पता है इसमें पानी बहुत ज़्यादा भरा रहता है, पर गर्मियाँ चल रही हैं तो पानी कम हो गया। Thank you for watching my worst vlog.